महाराष्ट्र लॉ सीईटी 5 ईयर 2026 का रिजल्ट कब आएगा? ये अभी हर स्टूडेंट का सबसे बड़ा क्वेश्चन है। तो गाइस, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि एक्सपेक्टेड रिजल्ट डेट क्या है, फाइनल आंसर की कब एक्सपेक्टेड है, कैप प्रोसेस क्या होता है और आगे कौन से नेक्स्ट स्टेप्स जो है हमें फॉलो करने हैं। सबसे गाइस, इंपॉर्टेंट चीज सबसे पहले, बहुत सारे लोग बहुत स्ट्रेस्ड है, दिमाग में बहुत सारी चीजें चल रही है कि आखिर मुझे कौन सा स्कोर आएगा, स्ट्रेस्ड फील हो रहा है, प्रिडिक्शंस हो रहे हैं। मुझे हर टाइम स्टूडेंट फोन करके बोल रहा है, मैम अगर पेपर चेकिंग में मैंने जैसा सोचा था वैसा ही अजम्पशंस के साथ मार्क किया है तो मेरा स्कोर 100 जाएगा, अगर थोड़ा बहुत आगे पीछे हुआ तो 92 जाएगा। कंफ्यूजन ही कंफ्यूजन चल रहा है। तो गाइस, कुछ इंपॉर्टेंट चीजें याद रखिए। सबसे पहले, अभी तक ऑफिशियली रिजल्ट डेट अनाउंस नहीं हुई है, लेकिन प्रीवियस ईयर के ट्रेंड्स को देखते हुए और करंट अपडेट्स के बेसिस पे हम ये अंदाजा लगा सकते हैं कि आपका महाराष्ट्र लॉ सीईटी का 5 इयर्स का प्रोविजनल आंसर की एक्सपेक्टेड है मई एंड 2026 में, एंड आपका रिजल्ट एक्सपेक्टेड है अराउंड फर्स्ट वीक या फिर मिड जून 2026। सो यहाँ पे गाइस, रिजल्ट जो है आपका जून में कभी भी आ सकता है, प्रोबेबली 8 से लेके 15 जून के बीच में रिजल्ट आ सकता है। बट डोंट वरी, रिजल्ट आने से पहले सीईटी सेल फाइनल आंसर की पहले रिलीज करेगा। अगर आपने कोई ऑब्जेक्शंस रेज किए हैं तो उनका रिव्यू होने के बाद ही फाइनल आंसर की जो है ये आती है, और उसके बाद डायरेक्टली आपका रिजल्ट डिक्लेयर होता है। अब गाइस, रिजल्ट डिक्लेयर होने के बाद क्या होता है? तो गाइस, रिजल्ट आते ही आपका कैप प्रोसीजर स्टार्ट हो जाएगा। कैप का मतलब होता है कॉमन एडमिशन प्रोसेस, जो सेंट्रलाइज्ड मोड में होगा। इसका मतलब ये होगा कि आपको आपके कॉलेज का प्रेफरेंस फिल करना होगा, उसके बाद मेरिट लिस्ट अनाउंस होगी, एंड फिर अलॉटमेंट राउंड्स होंगे, एंड फिर जाके आपका एडमिशन प्रोसीजर जो है ये कंप्लीट होगा। सो गाइस, अभी से कुछ डॉक्यूमेंट्स जो है अपने पास रेडी रख लीजिए। दैट इज सीईटी का रिजल्ट आते ही आपको 10th और 12th के मार्कशीट्स रेडी रखने हैं। डोमिसाइल सर्टिफिकेट बनवा लीजिए अगर नहीं है आपके पास तो, बट अगर आप महाराष्ट्र में बॉर्न हुए हो तो ये डॉक्यूमेंट भी सफाइस कर जाएगा। कास्ट सर्टिफिकेट इफ एप्लीकेबल, या फिर अगर आप और कोई रिजर्वेशन कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो अदर रिजर्वेशन डॉक्यूमेंट्स भी रेडी रख लीजिए। बहुत सारे स्टूडेंट्स रिजल्ट आने के बाद पैनिक करते हैं और कैप के अपडेट्स को मिस कर देते हैं, बट आपको वो मिस्टेक्स नहीं करनी है। इसीलिए आपको चैनल को अभी सब्सक्राइब करके रख देना है। और हाँ, एक और इम्पॉर्टेंट बात, अगर पेपर टफ गया है तो यार टेंशन मत लो, कट ऑफ्स का डिफिकल्टी लेवल भी उसके अकॉर्डिंगली ही चेंज होगा। अभी फोकस करो अपडेट्स ट्रैक करने पे, कॉलेज रिसर्च करने पे और रियलिस्टिक प्रेफरेंस लिस्ट बनाने पे। और अगर आप कैप गाइडेंस, एक्सपेक्टेड कट ऑफ चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो यार, बिकॉज वीडियोज इसी चैनल पे आने वाली है। आप कमेंट करिए कि आपका एक्सपेक्टेड स्कोर कितना है, बिकॉज रिमेंबर, वन रिजल्ट कैन नॉट डिफाइन योर फ्यूचर। रिमेन काम, ट्रस्ट योर प्रेपरेशन। फटाफट से नीचे अपना एक्सपेक्टेड स्कोर कमेंट करिए, एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अपकमिंग गाइडेंस वीडियो के लिए। स्टे ट्यून विद बी एडुकेयर।